सभी व्यूअर्स को मेरा नमस्कार। आज हम बात करेंगे दमा यानी श्वास की बीमारी के बारे में। गले की सांस नली को ट्रैकिया कहते हैं। यह दो नलियों में बच जाती है जिसे बोकाई कहते हैं। इन दोनों में से एक नली दाएं और दूसरे बाएं फेफड़े में चली जाती है। जब इन दोनों नलियों व फेफड़ों में जमा श्लेष्मा हो जाता है तब इन्हें दमा कहते हैं। रोगी को सांस मुश्किल से आती है और उठकर बैठ जाता है। सिर को पीछे की तरह करते दोनों हाथों को भी पीछे फैला देता है ताकि सांस आसानी से ले सके। घुटते दम को थोड़ा सा राहत मिल जाती है। जमा श्लेष्मा निकाले नहीं निकलता या मुश्किल से खांस कर निकलता है। सांस की नलियों और फेफड़ों में जमा श्लेष्मा के कारण फेफड़े साए साए की आवाज आती रहती है और छाती में सीटी सी बजती रहती है। रोगी हवा के लिए तरसता है। उस समय उसका चेहरा पीला पड़ जाता है। चेहरे व आंखों में बेचैनी टपकती है। माथा पसीने से तर हो जाता है। यह दौरे प्राय रात को हुआ करते हैं। श्लेष्मा कफ निकले जाने के बाद व्यक्ति को आराम मिल जाता है। दमे के रोग के प्राय रोगी मरता नहीं है। यह रोगी अक्सर दीर्घजीवी होते हैं क्योंकि रोगी खाने पीने में अनियमितता नहीं बरतते, रहन सहन का विशेष ध्यान रखते हैं, लंबी उम्र तक जीवित रहते हैं। बड़ी उम्र के वृद्ध व्यक्तियों को श्वास प्रणाली के पुराने जुकाम आदि रोगों के बाद यह रोग हो जाता है या कफ आदि जमा होने के कारण फेफड़ों को पूरी तरह से ऑक्सीजन नहीं मिल पाती। ऐसे सभी रोगों में यह दवा आराम पहुंचाती है। फेफड़ों में पूरी तरह ऑक्सीजन देकर फेफड़ों से कफ निकालकर स्वस्थ बनाती है। इसका असर कुछ दिन में ही शरीर पे देखने को मिलता है। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, बेल आइकन को दबाना ना भूलें जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। आज हम जानेंगे एक ऐसी औषधि के बारे में जिसे शायद बहुत कम ही लोग जानते हैं, जिसका नाम है वंशलोचन। यह एक प्राकृतिक कैल्शियम है जो कि बांस के पेड़ से प्राप्त होता है। आयुर्वेद की दृष्टि से इसका उपयोग कई प्रकार की दवाइयां बनाने में किया जाता है। वंशलोचन बांस के पेड़ में पाया जाता है। ये बांसों की गांठों में जम जाता है और बांस को काटकर इसे निकाल लिया जाता है। दोस्तों, आज जिस औषधि के बारे में मैं बात करने वाला था ये है आपके सामने वंशलोचन। ये हल्का सा कलर नीला होता है और ये फिटकरी नुमा होता है और इसके आयुर्वेद लाइन में बहुत सारे गुण हैं, लेकिन आज मैं वीडियो लंबा हो जाएगा इस वजह से 2 गुणों के बारे में मैं बताऊँगा। आगे की जब वीडियो मैं बनाऊँगा तो फिर पूरी से जानकारी आपको दूँगा। सबसे पहला है दोस्तों इसका गुण जो ठीक करने का काम करती है खांसी, और दूसरा है दमा यानी श्वास की बीमारी को ठीक करती है। दोस्तों, ये आसानी से आपको पंसारी के यहाँ से बहुत ही सस्ता मिल जाएगा और मार्केट से आप पंसारी के यहाँ से इसको खरीद लें और इसका पाउडर बना के घर में रख लें। जिसको सिर्फ खांसी आती है और काफ़ी सिरप वगैरह पीता है, खांसी ठीक नहीं होती, तो बहुत ही कम आसानी से दवाई बनके तैयार हो जाएगी, कम लागत में बनके तैयार हो जाएगी। घर में शहद रखें, इसके पाउडर को रखें। 2.5 ग्राम यानी आधा चम्मच आपको छोटा सा इसका पाउडर लेना है और 1 चम्मच फुल आपको शहद लेना है। शहद की मात्रा बढ़ा भी सकते हैं और आपको सुबह शाम खांसी वाले पेशेंट को देना है। जिसको खांसी आती है उसको ये बहुत ही जल्दी ठीक कर देगा। दूसरा दोस्तों ये दमा यानी श्वास फूलने की बीमारी आज हमारे आसपास पड़ोसों में ये बहुत सारे लोगों के अंदर देखा जा रहा है कि उनकी श्वास फूलने लगती है, वो बहुत परेशान होते हैं। उन लोगों को ये नुस्खा ज़रूर बताएं दोस्तों। क्या करना है, जितनी मात्रा में ये वंशलोचन आपको मार्केट से खरीदना है उतनी ही मात्रा में आपको पीपल के पत्ते या आपको पीपल की छाल को छाँव में सुखा लेना है। उसका पाउडर, इसका पाउडर दोनों को आपस में मिक्स कर लेना है और दोनों के पाउडर को कुल मिला के 2.5 से 3 ग्राम की मात्रा लेना है और सुबह शाम दमे के पेशेंट को 1 चम्मच शहद के साथ मिला के देना है। ध्यान रहे दोस्तों, यदि इसकी मात्रा बढ़ाना चाहते हैं तो बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन 5 ग्राम से ज़्यादा की मात्रा ना हो। यानी इस बात पे विशेष ध्यान देना है कि इसकी मात्रा 5 ग्राम से ज़्यादा ना हो पाए और 5 ग्राम से कम है तो आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ज़्यादा ना हो पाए। और दमा की पेशेंट को जो विशेष ध्यान रखना है, परहेज बादी चीज़ों का करे, जो सर्द चीज़ें हैं उनका परहेज करे, चावल का परहेज करे, आलू का परहेज करे और पौष्टिक आहार ले। बट ऐसे कोई आहार न ले अपने खाने में या फलों में जो जिससे उसको नुकसान हो। और दोस्तों, यदि ये मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें
बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आयुर्वेद ज्ञान चैनल में आप सभी का धन्यवाद।